तो हेलो दोस्तों, मिनी ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप देख सकते हो कि आज मैं जा रहा हूँ अपनी शॉप के पास। आज मैं बहुत दिनों के बाद वीडियो बना रहा हूँ, मुझे पता है क्योंकि यार मेरा फ़ोन का कैमरा है ना थोड़ा ख़राब हो चुका है, लेकिन डोंट माइंड, मैं आज नया ले लिया हूँ एक फ़ोन, आईफोन लिया हूँ, सेकेंड हैंड लिया हूँ। बट इसमें वीडियो क्वालिटी थोड़ा ठीक आ रहा तो मैं वीडियो बनाने लगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मेरा ये जो मॉल है SS ओमनिया जिसमें मैं जॉब करता हूँ, इस मॉल में आज लग रहा है कोई आदमी नहीं आया, पूरा खाली पड़ा है। तो आप देख सकते हो पूरा खाली है, कोई भी आदमी नहीं। ये हमारी शॉप है जो एप्पल रिपेयर फैक्ट्री के नाम से है। बाकी यहाँ पे अंदर आके देखता हूँ दुकान के अंदर, ये देखो पहले खोलो, अंदर आया, ये भैया है हमारे जो पीछे खड़े हैं, सफाई करते हैं हमारी दुकान का। और जैसे कि आप देखिए ये है हमारा शॉप, कैसा लग रहा है आपको। बाकी मैं हर वीडियो लाना चाहता हूँ, बस आप लोग सपोर्ट कीजिए, देखते हैं कैसा लगता है हमारा वीडियो, कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक यू।